सो फ्रेंड, सारे काम निपटाने के बाद मैं आ गई हूँ सीधे कपड़े फैलाने के लिए। कपड़े काफ़ी सारे थे तो मैंने सोचा झटपट से फैला देती हूँ। और नूर भी यहीं पास में थी, मैं उससे बात भी करती जा रही थी। और सब फटाफट से सोचा मैंने कपड़े फैलाऊँ, क्योंकि वैसे इस समय धूप अच्छी निकल रही है तो कपड़े सूख भी जाते हैं टाइमली। तो ये है कि इस टाइम तक फैला दो तो शाम तक सूख ही जाते हैं। और इनको समेट के रखना भी होता है, इसलिए फटाफट से ये सब तो करना ही पड़ता है। तो देख रहे हैं आप, काफ़ी सारे कपड़े हो गए थे, नीचे के वाले भी ऊपर फैले हुए हैं। और जो इधर हैं वो तो है ही हैं, मेरे जो हो जाते हैं। नूर को देखी कैसे बगल में बैठ कर के खेल रही है। और बस यही सब काम काज चल रहा है। फ़िलहाल मैं जल्दी जल्दी कपड़े फैला लेती हूँ, आगे की बात करती हूँ फिर आपसे। हेलो एवरीवन, नमस्कार, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। और ठीक क्या हूँ, सीजनल कोल्ड एंड कॉफ हो गया है बहुत ज़्यादा। मेरी आवाज़ से लग रहा होगा आप लोगों को बहुत ज़्यादा लग गया है, मतलब इसीलिए व्लॉग नहीं आ पा रहे थे 2 दिन से। तो मैं क्या बताऊँ, आई कांट इवन टेक ब्रीथ। बहुत बहुत टफ हो गया है, गले में दर्द, ये सब नेज़ल स्टेप इतना ज़्यादा नेज़ल्स में पेन है ना कि क्या बता। कैसे बेटा? ओले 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 मेरे बेटू, नहीं ढोलक नहीं, नूर ने ढोलक खरीदी है। नूर ढोलक दिखा दो फिर सभी को, एवरीवन को दिखा दो। ये देखिए नूर की, अच्छे से दिखाओ, गले में पहन के, नेक में पहन के दिखाओ, बजा के। पहले नेक में पहनो। ये देखो नूर की ढोलक, अच्छी है ना? अभी लेके दिए नूर को। तो बाहर आया था ढोलक वाला, तो मैंने सोचा नूर को ढोलक ले देते हैं। और बहुत रिजनेबल प्राइस में दे गया, तो मैंने कहा चलो। ये सब देख रहे हो, होंठ वगैरह सब फट गए हैं सिर्फ जुकाम की वजह से। बहुत ज़्यादा हालत ख़राब है। नाश्ता वाश्ता हो गया है, अभी आई हूँ ऊपर, सोच रही हूँ थोड़ी सी भाप ले लेती हूँ। नूर, नूर अंदर आओ। ठीक है, मैं गेट बंद कर ले रही हूँ। बंद कर लूँ? अंदर आ जाओ फिर। यहाँ पे बैठ के बजाओ अपना, यहाँ पे अपने टेंट हाउस में खेलो जो खेलना है। नहीं तो फिर बाहर नहीं घूमना है ना। ज़्यादा पेन हो रहा है एक्चुअली में। क्या हुआ ना, मेरी ना नाक जब भी कोल्ड होता है ना तो नाक मेरी ना बंद हो जाती है। इसकी वजह से ना 2 दिन तो मैंने बर्दाश्त किया कि मुझे वो ऑट्रीविन वगैरह ना लेना पड़े। लेकिन जब बिल्कुल ब्रीथ नहीं आ रही थी तो मैंने हार के उसको मंगाया। और उसको लेते ही ना ये नसें इतनी पेन होती हैं, मैं इसी वजह से उसको नहीं लेती, लेकिन इतना ज़्यादा दर्द हो रहा है। एनीवेज गाइज, तो अभी ये तो चलता रहेगा, चलिए। लेकिन मैंने सोचा 2-3 दिन हो गए, आज व्लॉग के स्टार्ट कर देते हैं। तो बस अभी फ़िलहाल मैं सोच रही हूँ थोड़ी सी भाप ले लेती हूँ। भाप लेके फिर रेस्ट करूँगी, फिर मिलती हूँ आपको शाम को। और अभी थोड़ी देर का चाव होता है हर चीज़ का। देखो ढोलक ले दी, अब वो ढोलक वो पड़ी है, अपना गायब है। टेंट हाउस का भी चाव था, टेंट हाउस बना रखा है, अभी कोई मतलब नहीं है, बाहर है। भी मैं उसको देख लेती हूँ, फिर मिलती हूँ आपसे थोड़ी देर में। बस फिर दोपहर का लास्ट काम यही होता है कि नूर की बोतल फिल करना। तो पानी बॉयल क्योंकि इसके बोतल में फ़िल होता है, बस यहाँ पे बोतल फिल कर ले रही हूँ। और बाकी जो बॉटल उसकी मिल्क वाली होती है वो सब मैं सुबह ही वॉश कर लेती हूँ नहाने से पहले। और बस स्पेशली यही काम बाकी रह जाता है, तो बस बॉटल फिल कर ले रही हूँ जल्दी से। और अच्छा, तबीयत ठीक ना हो ना तो फिर बड़ा काम ना धीरे धीरे हाथ पैर चलते हैं।
अभी हो रहा है शाम का टाइम, तो मैं आ गई हूँ किचन में देखने के लिए खाना पीना जो भी बनना है। और बस थोड़ा बहुत काम दीदी कर लेती हैं, थोड़ा बहुत मैं निपटा लेती हूँ, ऐसे करके काम हो जाता है हम लोगों का। तो बस यहाँ पे खाना बन रहा है, दोनों तरफ कढ़ाई चढ़ी हुई है, सब्जियाँ बन रही हैं। आप लोग सोच रहे होंगे मैंने ये ऐसे क्यों कर रखा है, मेरी नाक में बहुत पेन हो रहा है, इसलिए बाहर की हवा से भी दर्द हो रहा है। तो खा लो, ऐसे करें ना, गरम गरम अपनी सांस का ना सेक लग रहा है, अच्छा लग रहा है, बहुत पेन हो रहा है। अभी खाना ना बनने के बाद सबका मन हो गया कि मटर फ्राई कर लो और चाय बना लो फिर से, तो फिर मैंने मटर चढ़ाई है और चाय बना रही हूँ। Presenting Noor and Noor's father. Dum dum, luck, dum dum, luck, dum dum, luck, dum dum, luck. ये तो फ्रेंड्स देखिए इन लोगों का डांस, नूर का डांस, और नूर के पापा ढोलक बजा रहे हैं। जल्दी डांस करो भैया, जल्दी करो, पहले डांस ही करो, जल्दी से जल्दी करो। इसको बजाओ, बजाओ। नहीं तुम बताती हो। अरे राम, अरे राम, मैं नहीं बताओ, ये गंदा है, हाँ बस गंदा हो गया, बहुत देर हो गई, अब गंदा होना चाहिए। क्यों गंदा? तो मम्मा को बहुत पारी करती है, इधर से पारी करो मिट्टू पारी, अब इधर से उधर से। हली वाह, अब इधर से इधर से, इधर से इधर से। आप लोगों ने लोती खाई? पूछो पूछो पूछो, आप लोगों ने लोती खाई? नूर ने लोती खा ली है, नूर तो स्कूल जाने वाली है ना? हाँ। और क्या क्या लेके जाओगी? पेन और पेन और पेन। यहाँ पे मैं लेने लगी हूँ अपनी मेडिसिन, और ये देखिए नूर के पापा ने अपने लिए हाजमोला ख़रीदा था, भूल गए थे, तो वही मैं इनको दिखा रही थी, उनको याद आ गया तो वो खाएंगे भी। और यहाँ मैंने दवाइयाँ खा ली है, और जुकाम में तो यार क्या बताऊँ, बहुत प्रॉब्लम होती है इसके साथ। मैंने एक हाजमोला भी खा ली, दवाइयों को पचा दे शायद ये तो बस यहाँ पे अभी मैं करने लगी हूँ कंघी। इस समय मेरे ना बाल बहुत ज़्यादा टूट रहे हैं, बहुत ज़्यादा, तो मैं रात में ना कंघी चोटी करके ही सो रही हूँ कि खुले रहते ना तो और ज़्यादा टूटने लगते हैं। मैंने सोचा चलो फटाफट से मैं चोटी भी बना लेती हूँ बैठ करके, क्योंकि बहुत मतलब पता नहीं क्या हो गया है, बालों को इतना ज़्यादा टूट रहे हैं कि कुछ कहने की बात नहीं। और नीचे के तो देखिए कितने ख़राब लगने लगे हैं, ये ना थोड़े थोड़े दिन में ख़राब हो ही जाते हैं नीचे वाले। यहाँ मैं दिखा रही हूँ अपनी नोज़ में मैं बाम से करूँगी, और सारी विक्स से करूँगी मसाज अच्छे से, ताकि ये नाक खुल जाए। इतनी मुझे दिक्कत हो जाती है, अच्छा मुझे लगता है फीवर आ जाए बट खांसी जुकाम ना हो, क्योंकि मेरा खांसी जुकाम ना बहुत ज़्यादा जानलेवा हो जाता है। फिर यहाँ पे मैं अच्छे से मसाज करी हूँ बस ताकि नाक खुल जाए। फ्रेंड्स आपको तो पता ही है, अभी मैंने यहाँ पे मसाज किया है विक्स से, क्योंकि बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है नाक में, जैसे आपको बताया था पहले भी। और ये लौंग जो मैं मुंह में डाल रही हूँ, क्योंकि उससे ऐसे लग रहा है जैसे खांसी भी आ रही है, तो उसकी वजह से खांसी ना आए इसलिए मुंह में डाल लिया है। और बस ये देखिए मैंने नूर की भी एक छोटी बना दी, छोटी सी, ये देखिए
रात को ना ऐसे करके सो जाना, बाल सही रहते हैं। तो बस इन्हीं सब चीज़ों के साथ आज का व्लॉग करते हैं यहीं पे एंड। आई होप आपको व्लॉग पसंद आया होगा गाइस। चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक शेयर कमेंट डाउन करिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय, गुड नाइट, टेक केयर।